हेलो गाइस, कुछ आप लोग को दिखाता हूँ मैं। गाइस, आप लोग के पास ये ऐप्स है क्या? देखो, प्लीज ये ऐप्स है तो आप लोग के पास ये ये ऐप्स होने से ना आप लोग यहाँ में ऐप्स लॉक में जाऊँगा। अब यहाँ में लगाते ही यहाँ में हम दोनों को लॉक कर रहा है। आपको गेम को छुपने के लिए जगह ढूंढना है तो आप यहाँ में आओ। ये देखो, ये एफ लॉक और HIDDEL यहाँ में आओ और यहाँ में आप गेम को छुपा सकता है। ये सब अभी देखो दे, यहाँ में मोबाइल में नहीं होगा। देखो दे, आप देखो यहाँ में नहीं होगा। मोबाइल लेजेंड भी नहीं होगा। देखो, यहाँ में कोई मोबाइल लेजेंड है, यहाँ में मोबाइल लेजेंड है, यहाँ में मोबाइल लेजेंड है, यहाँ में भी नहीं है, यहाँ में भी नहीं। ये सब इस अंदर में। आपको मोबाइल लेजेंड में जाना हो तो आप स्क्रीन को एक बार ऐसे जूम करो और ये निकलेगा और इसको कोड को लगाओ और ये देखो मोबाइल लेजेंड सब है यहाँ में। आपके पास ये ऐप्स होने से ज़रूर करके देखो और मेरा वीडियो को सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिए।